और इसमें डालेंगे हम सत्तू भी। ये बहुत ही हाई प्रोटीन शेक होता है। और इसे खजूर और 1 ग्लास हमने लिया है दूध। और इसे अब मिक्सी के जार में डाल देंगे। हम केले को तोड़ कर डाल देंगे इस तरह। केले छीलने के बाद डाल दिया है। और अब हम इसमें ये ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। आप ऑप्शनल है, ड्राई फ्रूट्स में आप अखरोट वगैरह कुछ और भी ले सकते हैं। और इसमें हमने खजूर लिए हैं। खजूर की गुठली निकालने के बाद हम खजूर को भी डाल देंगे। और खजूर आपको ये पता है कि खजूर खाने से और खजूर का शेक पीने से हमारी खून की कमी भी पूरी होती है। तो बहुत ही आसानी से बाज़ार में मिल जाएगा। और अगर आपको चने का सत्तू नहीं मिलता है तो आप चने लाके भुने हुए और उन्हें ग्राइंडर में लाके पी सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। और इसमें अब हम डाल देंगे दूध और डालेंगे, ये हमारा अच्छे से पीस चुका है सब कुछ। और इसमें पूरा दूध डालने के बाद हम इसे और अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे ताकि ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाए। और ये बनकर तैयार हो चुका है हमारा खजूर बनाना शेक। साथ में डाला है हमने कि सत्तू और खजूर और मंद होता है। देखिए हमने ये शेक बनाकर तैयार कर लिया है। और आप इस शेक में बर्फ़ डाल के और